हेलो बच्चों, आज हम करेंगे ई वर्ड साउंड। इसको हम डबल ई भी बोलते हैं ना। तो मैं आपको बताऊंगी कि ई साउंड की क्या आवाज़ आती है। जैसे हमने ई को ए बोला था ना, और अगर डबल ई हो तो इसका साउंड आएगा ई। जैसे कुछ वर्ड हैं, जैसे हम लिखेंगे बी, ब ई बी, स ई सी, ड ई प डीप, ट र ई ट्री, म ई ट मीट, ज ई प जीप। इसका साउंड थोड़ा लंबा आता है और इसको ई साउंड बोलते हैं। ओके बेटा।